गाइस लेचर पार्क का टिकट कटा चुके हैं, चलते हैं अंदर, आप लोग को अंदर का व्यू दिखाते हैं। चलिए देखते हैं, सामने गेट है। गाइस लेचर पार्क के अंदर घुस चुके हैं, देख सकते हैं कितना भीड़ वगैरह है। तो आप लोग लेचर पार्क आना चाहते हैं तो आ सकते हैं। सोमवार के दिन बंद रहता है, सोमवार के दिन कोई भी ना आना भाई, क्योंकि सोमवार के दिन बंद रहता है। तो चलिए आप लोग को दिखाते हैं यहाँ का व्यू, देख सकते हैं कितना भीड़ वगैरह है। तो भाई आप लोग को वीडियो पसंद आया तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करना है।